परम सत्कार जो गुरु सवारे गुरु नानक नाम लेवा गुरु सिखो वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। दास परशोत्तम सिंह फग्गूवाला जो कि पिछले कुछ दिनों तो बड़ा एक तेजी नाल घटनाक्रम सिख समाज दे विच चल रहा है, मैं उहदे बारे तुहाडे नाल विचार सांझे करने चाहांगा। ज्ञानी हरप्रीत सिंह जी जिन्हां नूं कौम ने बड़े बड़े रुतबिआं दे उत्ते विचारन योग ने जिहड़े उन्हां दे उत्ते रुतबिआं दे उत्ते रखिआ, लेकिन ज्ञानी हरप्रीत सिंह जी दा एक कौम दे जथेदार होण दे नाते जज्बाती हो के रो के अपना ये बख्यान करना, वो भी किहड़े तरीके दे नाल किवें क्यों कीता किहड़े कारण ने, उहदे कारण बहुत ही अहम ने। सिर्फ ते सिर्फ मैं एक गल क्लीयर कहांगा भी कौम दे जथेदार कदे रोया नहीं करदे, कौम दे जथेदार तां हमेशा चढ़दी कला दे विच रह के लड़िया करते ने, चाहे उन्होंने बंद बंद कटवाना पिया। पुराने साढ़े जथेदारां दी पिरत है, जे जथेदार जी तुसी ने बकायदा तौर दे उते ए हालात पैदा करने सी, क्योंकि तुहाडा किरदार तां पहला ही इन्हां हालातां दे विच छकी है कि तुसी जदों अमृतपाल सिंह होरां नूं डिब्रूगढ़ जेल दे विच भेजिया, जे तुसी ए हालात पैदा करने सी तां उस टाइम पैदा करदे, जे तुसी ये हालात पैदा करने से तो दविंद्रपाल भुल्लर की सज़ा दी फैल नूं रोकण वाले जिहड़े लोग सी उन्हां दे बारे पैदा करदे, जे तुसी ये हालात पैदा करने सी तां तुसी हालात पैदा करदे जदों दास परशोत्तम सिंह फग्गूवाला ने मस्तवाणे बनी दरबार साहब की नकल दे बारे दे विच जो कि 2009 का हुक्मनामा लागू करन वाला ਇਹ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਨਕਲ ਹੈ ਮਸਤਵਾਣੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਦਾਸ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਪੱਤਰ ਦਿੱਤਾ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ, ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਫਸੀਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਨਾਗਪੁਰ ਤੋਂ ਚੱਲਿਆ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨਾਗਪੁਰ ਤੋਂ ਚੱਲਦਾ, ਉਹਦੇ ਉਹ ਟਰੱਸਟ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਨਕਲ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਜਥੇਦਾਰ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਨਕਲ ਮਸਤਵਾਣੇ ਬਣ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਸੋਨਾ ਲੱਗਣਾ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮੈਂ 6/8/2020 ਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ 8/9/2020 ਨੂੰ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ 5/8/22 ਨੂੰ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਆਹ ਹੁਣ ਮੌਜੂਦਾ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਵਰਤਾਂਤ ਦੇ ਵਿੱਚ 2/10/24 ਨੂੰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਲ ਕਰਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਸਿਹਤ ਕਾਰਗਰਨੀ ਸੀ ਸਭ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਮੇਲ ਦਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਤਲਬ ਕਰੋਗੇ ਬੁਲਾਵੋਗੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਸਬੂਤਾਂ ਸਮੇਤ ਉਹ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ 1000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ, 400 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਵਿਦਿਅਕ ਅਦਾਰੇ, ਉਹ ਢੀਂਡਸਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਨਾਗਪੁਰ ਦੇ ਨਾਗਪੁਰਾਂ ਨਾਲ ਆਇਆਂ ਨਾਲ ਯਾਰੀ, ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮਿੰਦਰ ਢੀਂਡਸਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਕੜੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ CM ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਲਾਈਵ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਥੇਦਾਰ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ 25 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਹਥਿਆਈ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਦਾਸ ਪਰਸ਼ੋਤਮ ਸਿੰਘ ਫੱਗੂਵਾਲਾ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ 25 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੈ 400 ਏਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹਨੂੰ ਹਥਿਆ ਲਿਆ, ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਵਰਕਲਾਫ ਸਟੇ ਲਈ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਦੀ ਖਾਣੀ ਪਈ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਖੇਖਣ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਜੇ ਇੱਕ ਬਾਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ NSA ਲੱਗੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਡਿਬਰੂਗੜ੍ਹ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰੋਣਾ ਧੋਣਾ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਕੌਮ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਨਾ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਗੁੱਠੇ ਲਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹੋ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਘਾਣ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ।
अज कांग्रेस भी इस गल के उत्ते उतावली है, अज भगवंत मान भी इस गल से बोल रहा है, अज जी नागपुर तो चलिया अकाली दल है जिंद अगवाई ढींसा साहब कर रहे ने, मोदी जी कहते ने कि बकायदा तौर के उ मोदी ने कहा कि हूँ अकाली दल की अगवाई है जी सुखदेव सिंह ढींसा करे जरा कदे भी पंजाब दे विच कोई इलैक्शन नहीं जितया लेकिन मस्तवाड़े से नजायज कब्जा करके दबी बैठा जायदाद उत्थे दी 1000 करोड़ रुपए की। सो मेरी बेनती है जथेदार जी कौम नूं इकट्ठी हो जाण दिओ, तुसीं बहुत कुछ करन दे, जे तुसीं इस तरह के कारनामे करने सी तां मैं जिहड़ी मेल कीती है श्री अकाल तख्त साहब नूं उस मेल का बकायदा तौर दे उत्ते इक मैं तुहानू ये गल क्योंकि श्री अकाल तख्त साहब ते उहदी कॉपी है जिहड़ी मैं सिर्फ दिखावांगा क्योंकि यह एक अकाल तख्त साहब का एजेंडा है। मैं इस एजेंडे ते अकाल तख्त साहब दे रुतबे नूं चैलेंज नहीं करना चाहुंदा, मैं सत्कार करदा श्री अकाल तख्त साहब का, लेकिन जो कुछ ये गुप्त है ये मैं सारे तत्थ ने जिहड़े अज लाइव हो के मैं राजनीतिक तत्थ कर रहा, लेकिन धार्मिक तत्थ ने जिहड़े मैं श्री अकाल तख्त साहब नूं लिखिया, लेकिन उस तों बाद जथेदार श्री अकाल तख्त साहब भी अचानक बीमार हो गए ते लेकिन उस अचानक बीमार होने नूं भी मैं होर तरीके नाल ना लवां वो गल ना करा ते लेकिन क्योंकि मेल वो भी पढ़ चुके सी जथेदार अकाल तख्त साहब जी, क्योंकि मेल दे विच बड़े बड़े तत्थ सी, बहुत बड़े तत्थ ने कि तुसीं हमेशा नागपुर तो सेध लैके चले हो। मैं जिन्नी बार भी तुहाडे कोल गया मेरा सारे सारा रिकॉर्ड जिथे घट्टो घट 200 पेज अखबारों दी कटिंगां दे पए ने जथेदार जी, वड्डे अखबारों ने दी हिंदुस्तान टाइम द ट्रिब्यून वर्गे वड्डे मेजर अखबारों ने पंजाबी दे सारे अखबारों ने वड्डे पद्धर ते छापिया, एदू वड्डा चैलेंज की हो सकता है? थोड़ी अखा च हंझू नहीं आए उस टाइम, हंझू नहीं आए जो आप फोटो देख के, ये फोटो मस्त आने बने नकली दरबार साहब की है, हंझू आने चाहिए सी तुहाड़ी अखा दे वे। सो मैं तुहाडे तो नाल तो निजी तौर पर क्योंकि गुरु साहब का फरमान है, गुरु साहब ने भी सानू कहा, मैं आप फोटो दोबारा फिर तुहानू दिखाई चाहना, तुहानू दमदमा साहब जाके मैं दोबारा फिर चिट्ठी दे के आया सी अपने साथियों नू नाल लेके जाके, मैं एक थोनू इतिहासक रुतबे दे उत्तों मैं एक गल तुहानू याद करवानी चाहना कि गुरु साहब ने भी कितने परख की सी सिंघां दी, तां ये ना कहो भी तुसी साडे खिलाफ बोलदे हो, बटो आज अकाल तख्त के खिलाफ बोले ने, वह अकाल तख्त के खिलाफ नहीं बोले, गुरु साहब का भी राह घेरिया सी मूर्ति होके सिंघां ने कि गुरु साहब तुसी दादू की समान मत्था टेकिया तीर नाल नमस्कार की है ते साडे ते तुसी सानू इस गल का जवाब दो। अकाल तख्त साहब गुरु साहब तो वड्डा जथेदार गुरु साहब तो वड्डे नहीं, अकाल तख्त साहब का वड्डा है, अकाल तख्त का रुतबा वड्डा है, लेकिन उत्थे बैठे व्यक्ति ने जिहड़े उत्थे जथेदार ने उन्हां नूं पुछ सकदा है, एक छोटे तो छोटा सिख मेरे वर्गा भी पुछ सकदा है। सो मेरी गुजारिश है कि मैं बहुत जल्दी कोई इहो जिहा कदम चुक्कां जिहदे नाल तुहाडा सारिआं दा सिर नीवा होवे, मैं दोबारा फिर तुहानूं श्री अकाल तख्त साहब दे जथेदार नूं भी समुची अकाली दल की लीडरशिप नूं भी मैं बेनती करदा कि अमीना लंबे पाओ, अकाल तख्त महान है, सिख पंथ की शान है, वह रहेगा, लेकिन पहला देने वाले लोग अडल होंदे ने, बंद बंद कटवा लेंदे ने, वह रोंदे नहीं होंदे, अडल होंदे ने, वह चरखड़िया ते चढ़ जांदे ने पहरा देने वाले लोग, लेकिन वह रो के नहीं सरदे होंदे। बाबा बंदा सिंह बहादुर का बच्चे का कलेजा कट के मूँह च पाया सी, जे वह रोना होंदा ता जे रो पैंदा ता शायद इतिहास कुछ होर होंदा, अज तुसी साडा इतिहास बिगाड़ के रखता रो के। सो मेरी कौम नूं बरवान बेनती है कि तुसी ढींसे वर्गे RSS दे दलिया तो ढींसे वर्गे जिहड़े नागपुर तो चलदा अकाली दल है उन्हां तो सारा तो बचो ते आओ श्रोमणी अकाली दल नूं तगड़ा करिए। मैं किसे एक इंसान दी कोई अकाली दल दा मेरी मासी दा पुत नहीं, मैं सिद्धांतक गल कीती है और करदा रहांगा, मैं वड्डा हिस्टोरिकल फैसला लवांगा, बहुत दिन चंद दिनों के ही चंद घंटों के ही लवांगा, दोबारा लाइव होकर कहांगा वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।